हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवा जैक और आप देख रहे हैं कस्टम एक्ट। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि गाड़ी का जो प्रॉब्लम रहता है स्टार्ट होने का, तो वो क्यों प्रॉब्लम होता है ऐसा, तो उसके बारे में हम देखेंगे। तो जैसे कि ये मेरी स्विफ्ट डिज़ायर कार और ये है उसकी की। तो चलिए देखते हैं हम चालू करके क्या प्रॉब्लम आता है। तो जैसे कि देखिए सब बंद है यहाँ पे, इग्निशन के यहाँ पे हमने चाबी डाल दिया है और देखिए मीटर में क्या बताता है अभी। तो ये सेल्फ ने उठा रही है, ठीक है। देखिए यहाँ से बताता हूँ मैं आपको। तो ये बैटरी का प्रॉब्लम है दोस्तों, तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि क्या इशू है और कैसे सॉल्व करते हैं। तो इसके लिए हमको खोलना होगा हमारा जो बोनेट है। तो बोनेट खोल लिया है मैंने अभी। तो ये है हमारे कार की बैटरी दोस्तों, जो कि मैंने पिछले महीने ही परचेस किया था। और उसके बाद से जब मैंने इसके अंदर डाला था बैटरी न्यू, तो तब से मैंने चालू नहीं किया था गाड़ी को, तो तब से ये वैसी बंद थी। तो इसके ऊपर दोस्तों रस्टिंग चढ़ चुका है, जो कि कार्बन कहते हैं, कार्बन चढ़ चुका है। तो मैं आपको दिखाऊंगा किस तरह का है। तो बैटरी को खोल लेंगे हम पहले। तो ये देखिए दोस्तों, वाइट कलर का यहाँ पे आपको दिख रहा है। तो ये है पूरा कार्बन। तो इसको हमको पूरा साफ़ करना होगा, तब जाके ये चालू कंडीशन में हो जाएंगी हमारी बैटरी। तो इसको मैं पूरा साफ़ कर लेता हूँ, क्लीन कर लेता हूँ। और जो प्लग है दोस्तों हमारा, जो ये रेड कलर का दिख रहा है आपको प्लस का, तो इसके अंदर से भी कार्बन लगा हुआ है, तो उसको भी हमको निकालना होगा। तो देखिए कपड़े से तो निकल नहीं रहा है, तो इसको हम थोड़ा स्क्रैचेस करेंगे। देखिए आपको यहाँ पे दिख रहा है वाइट कलर का। तो ये पूरा कार्बन चढ़ चुका है इसके ऊपर, तो इसको भी हमको साफ़ करना है। चालू है। तो ये देखिए मैं कैसा साफ़ करता हूँ, आपको भी ऐसे ही साफ़ करना होगा अगर आपके कार की बैटरी के अंदर ये प्रॉब्लम आता है तो। ये देखिए कैसा सफ़ेद सफ़ेद उसका जो भुग्गा है, चूरा है, वो निकल रहा है। तो ये हमको पूरा क्लीन करना होगा, तब जाके हमारी जो बैटरी है वो वर्किंग कंडीशन में हो जाएंगी। करूँ तक बंद। ये हमने लगा दिया प्लग इसका। इसको बैटरी को कर देंगे फिट। अच्छा यार, तुम्हारे हाथ की दादा। पूरे नट जो है उसको कस देंगे हम। तो अब हम देखेंगे हमारी कार चालू करके। हमने जो रस्ट था, कार्बन चढ़ा था बैटरी के ऊपर, वो निकाल दिया है पूरा। तो ये देखिए मैंने चाबी जो है यहाँ पे लगा दिया है और इंडिकेशन जो है पूरे आ चुके हैं, देखिए। और अब चालू करके देखेंगे। 1 2 3 स्टार्ट। तो ये हमारी कार चालू हो चुकी है। तो ये हमारा प्रॉब्लम जो था पूरा रस्ट का था, जो कार्बन चढ़ा था बैटरी के ऊपर, तो उसकी वजह से हमारी जो कार थी वो चालू नहीं हो रही थी। तो दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और बेल आइकन को दबा दीजिए, ताकि मेरे नोटिफिकेशन आपको पहुंच सके।